हार्ड ड्राइव में स्क्रैचेस आने पर रिकवरी पॉसिबल है या नहीं है, चलिए जानेंगे आज इस वीडियो में। लाइफगार्ड डेटा रिकवरी में एक 1 TB का डेस्कटॉप का ड्राइव रिसीव हुआ है। कस्टमर का प्रॉब्लम ये था कि ड्राइव में क्लिकिंग नॉइज आ रहा है और डेटा शो नहीं कर रहा है। तो कस्टमर ने लाइफगार्ड को विजिट किया, हम लोग ने कस्टमर के ड्राइव को रिसीव किया। रिसीव करने के बाद हम लोग उसको डायग्नोज किया और सॉफ्टवेयर पर लगाने के बाद हमको भी क्लिकिंग नॉइज आ रहा था। तो हम लोग उसको कस्टमर से ओपन परमिशन लेके क्लीन रूम लैब ISO सर्टिफाइड में हम लोग ड्राइव को ओपन किया। ओपन करने के बाद ड्राइव के टॉप प्लेटर पे स्क्रैचेस थे। तो ये स्क्रैचेस क्यों आते हैं? हेड डैमेज होने पर आप लोग बार बार PC से कनेक्ट करने पर ऐसा स्क्रैचेस आते हैं। इससे आपका परमानेंटली डेटा लॉस हो सकता है। आपको भी ऐसा प्रॉब्लम आया तो लाइफगार्ड को ज़रूर विजिट करिए। थैंक यू।